हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ खांसी के लिए एक सिंपल सा सिरप। ये सिरप बनाने के लिए हम सौंफ, इलायची और कड़ी शक्कर का इस्तेमाल करेंगे। अगर किसी को बहुत दिनों से खांसी की समस्या है या फिर पुरानी खांसी पर कोई आराम चाहते हैं तो ये सिरप बहुत ही लाभकारी है। अगर किसी को खांसी के साथ साथ सर्दी है तो इस केस में भी आपको ये सिरप बहुत ही लाभकारी होगा। जमी हुई सर्दी को बाहर फेंकने का काम ये सिरप करता है। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इस सिरप का सेवन सुबह सुबह खाली पेट ही करना है। आइए फिर स्टार्ट करते हैं। गैस पर एक पतीले में 2 कप पानी लीजिए। उसमें 2 चम्मच सौंफ और 2 चम्मच कड़ी शक्कर डाल लीजिए। दो इलायची लेकर उनको थोड़ा सा पीस लीजिए। और गैस पर रखे पानी में डाल दीजिए। इस मिश्रण को 20 मिनट तक उबालने दीजिए। ध्यान रहे कि इस मिश्रण को इस हद तक उबालना है कि जब तक पानी आधा ना बने। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और मेरा ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। जब तक इस मिश्रण को उबाल आए तब तक आइए हम इन 3 चीज़ों के अन्य फायदे जान लेते हैं। सौंफ बिल्कुल जीरे के समान होता है। सौंफ के उबले पानी और सूप के सेवन से पेट फूलने की समस्या से राहत मिलती है। सौंफ वजन घटाने में भी सहायता करता है। सूजन कम करने के लिए भी सौंफ का उपयोग होता है। सौंफ कैंसर से संरक्षण करता है और सौंफ दर्द निवारक भी है। इलायची में मैग्नीशियम और पोटेशियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जिससे शरीर का ब्लड सर्कुलेशन हमेशा सामान्य बना रहता है और ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। सर्दी, खांसी या गले की खराश की समस्या रहती है तो ऐसे में हरी इलायची बेहद फायदेमंद रहेगी, जो हमने इस सिरप में यूज किया है। कड़ी शक्कर में 60% कैलोरी होते हैं। कड़ी शक्कर में विटामिन, मिनरल्स और अमाइनो एसिड होते हैं। खांसी में कड़ी शक्कर बहुत ही लाभदायी होती है। कड़ी शक्कर से बॉडी में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ती है और आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। मिश्रण को उबाल आने स्टार्ट हुआ है। इसको इस हद तक उबालेंगे कि पानी आधा ना बने। लगभग 15 से 20 मिनट तक इसको उबाल आ जाएगा। इसको उबाल आ गया है। सिरप बनकर रेडी है दोस्तों। इसको छान लेते हैं। दोस्तों, ये सिरप एक आयुर्वेदिक है। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। जब से कोरोना का टाइम चल रहा है तब से लगातार 1 साल से मैं खुद इसका सेवन कर रही हूँ। मैंने इसके बहुत फायदे अनुभव किए हैं दोस्तों। आप जरूर ट्राई कीजिए और देखते रहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।